रुको जरा, सबर करो साले। दोस्तों आज हम फिर से एक बार देखेंगे इंडियन व्लॉग। आजकल इंडिया में किसी गांव वाले को चैनल खोलना होता है तो उसके दिमाग में पहला आइडिया आएगा, वो आएगा चलो व्लॉग चैनल खोलते हैं। मेरे को इन गांव के व्लॉग से कोई दिक्कत नहीं है, परंतु इनके थंबनेल खत्म, बाय बाय टाटा। और इस थंबनेल का नाम है हाउस वाइफ इन डेली रूटीन। मानता हूँ कि ये फोटो थंबनेल पर गलती से लग गई होगी, लेकिन एक और वीडियो, इस वीडियो का टाइटल है माय किचन टाइम व्लॉग। तुम ही सोचो इस थंबनेल में क्या होगा। एक किचन होगा, किचन में आंटी होगी, आंटी के हाथ में कटोरा होगा, कटोरे में खाना होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब इसका थंबनेल देखो। साले का खोपड़ी तोड़ साले का। अभी समझ में आया मैं क्या कहना चाहता हूँ। तुम इन चैनल के कंटेंट को छोड़ दो, अब हम सिर्फ इनके चैनल का थंबनेल देखते हैं। तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान, कितना बदल गया इंसान। खैर कोई बात नहीं, लेकिन अब हम इस फोटो पर क्लिक करेंगे। पूरी वीडियो निकल गई, परंतु ये वाला पार्ट आया ही नहीं। चलो छोड़ो, अब हम आते हैं फेमस व्लॉगिंग चैनल पे। पर हम बात करते हैं पारस ठकराल। ये दुनिया का बेस्ट व्लॉगर है, क्योंकि आप लोगों को जानना होता है कि इसने क्या किया और क्या नहीं किया, तो ये अपने चैनल पर सब कुछ दिखाता है। शादी, फिर बच्चा हुआ, फेस रिवील, नामकरण, सुहागरात। आज बना है लिसन और वाओ, दिस इज अमेजिंग, लिटरली दिस इज अमेजिंग। पूरा हनीमून बेड लग रहा है। आपने लापरवाही का नतीजा है। तो अब हम बात करेंगे फ्लाइंग बिट्स के बारे में, मेरे फेवरेट व्लॉगर। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। जब मैंने यूट्यूब पर लिखा फ्लाइंग बिट्स का रोस्ट, तो मेरे सामने ये वाला वीडियो आया। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पायल। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बात करने वाली हूं फ्लाइंग बीस्ट के बारे में। फ्लाइंग बीस्ट जिसका हिंदी में मतलब होता है उड़ता हुआ वैसे ही दरिंदा। आप सोच सकते हैं चैनल का नाम ऐसा है तो चैनल तो कैसा ही होगा। पायल दीदी के हिसाब से फ्लाइंग बिट्स उड़ता हुआ वैसे ही दरिंदा है। उड़ता हुआ वैसे ही दरिंदा। नेक्स्ट है सौरभ जोशी व्लॉग्स। इनके व्लॉग देखने लायक होते हैं। हमारे सौरभ भैया भी विलेज व्लॉग बनाते हैं, परंतु ऐसे नहीं। ऐसे घूमो और घूमो। नहीं ऐसे नहीं घूमो ना। नहीं घूमो। अरे तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो में। और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट कर देना।